जंग का दस्तान, तलवारों की गूंज, भारत के दालों में धूल का तूफान उठा हुआ था। सूरज अभी आसमान के सीने पर ठहरा हुआ था, लेकिन जमीन पर जंग का शोर गूंज रहा था। घोड़े अपनी ताकत से दौड़ रहे थे। तलवारों की चमक सूरज की रोशनी को तोड़कर आंखों को चकचौंध कर रही थी। ढोल की थाप, शंख की गूंज और फौजों का नारा, सब कुछ आसमान को चीर रहा था। दोनों फौजें एक दूसरे के सामने खड़ी थीं। एक तरफ धरती के सिपाही अपनी मिट्टी की हिफाजत के लिए तलवार उठाए खड़े थे, और दूसरी तरफ दूर दराज से आए लश्कर अपने आलम बुलंद कर रहे थे। धूल और खून के दरमियान सिर्फ एक चीज वाज़ेह थी, जंग की गूंज। पहला तकरार घोड़े की ताप जब मिट्टी पर गिरती तो धरती हिलती थी। एक सिपाही ने अपनी तलवार उठाई और सीधा सामने दौड़ गया। दूसरा सिपाही घोड़े पर सवार अपनी भारी तलवार से उस पर टूट पड़ा। जाई की चीख के साथ तलवारें टकराएं और लोहे की खानक हवा को चीर गई। पहली चाप में दोनों की तलवारें एक दूसरे से ऐसी टकराएं कि जैसे बिजली चमकी हो। खून का पहला कतरा मिट्टी में गिरा और जंग हकीकत बन गई। घोड़े अपने नालों से मिट्टी उड़ा रहे थे। तलवारों का रंग अब सूरज की चमक नहीं बल्कि खून की लाल धार से रोशन था। शोरे जंग एक तरफ से एक लश्कर ने बढ़कर तीर बरसाए। आसमान अंधेरा हो गया, तीर बारिश की तरह बरसने लगे। घोड़े चीख कर गिरते, सिपाही ढालें उठाकर अपनी जिंदगियां बचा रहे थे। जो बच गए वो तलवार लेकर फिर से सामने बढ़ गए। आगे बढ़ो, तलवार उठाओ, सिपाह सलार का नारा गूंजता रहा और फौज दौड़ पड़ी। घोड़े के साथ तलवारें हिलती थीं, ढालें टकराती थीं, चीख और नारा सब मिलकर जंग का समंदर बना रहे थे। तलवारों की बारिश सामना करने वाले सिपाही ने अपनी ढाल उठाकर दुश्मन की तलवार रोक ली, लेकिन अगला वार सीधा उसके कंधे पर पड़ा। तलवार ने हड्डी को चीर दिया, खून फूटकर बाहर निकला, लेकिन सिपाही गिरा नहीं। उसने अपनी तलवार से पलटकर एक ऐसा वार किया कि दुश्मन के सीने में चली गई। जंग का मैदान लाशों से भरने लगा। घोड़े गिर गिर कर चीखने लगे। ढोल बजते रहे, शंख बजता रहा। हर तरफ लोहा, खून, मिट्टी और चीखाउन की मिलावट थी। सिपाह सलार का वार बीच जंग में सिपाह सलार अपने घोड़े पर बढ़कर आया। उसकी तलवार सूरज की रोशनी में चमक रही थी। उसने अपना घोड़ा सीधा दुश्मन के सिपाह सलार की तरफ मोड़ दिया। घोड़े टकराने लगे, दोनों लश्कर रुक कर देखने लगे। दो सिपाह सलार अपने घोड़ों पर तलवारें घुमा रहे थे। पहला वार ढाल पर पड़ा, दूसरा तलवार की धर पर, तीसरा वार सीधा घोड़े की गर्दन पर लग गया। घोड़ा चीख कर जमीन पर गिरा, सिपाही भी गिर गया, लेकिन सिपाह सलार ने अपनी तलवार घुमाकर दुश्मन के गर्दन पर चला दी। खून का फोंता उछाल कर उसके चेहरे पर गिरा। खून का दरिया जंग रात तक चलती रही। मशालों की रोशनी में भी तलवारें चमकती रही थीं। ढालें टूट गईं, तलवारों की धर मुड़ गई, लेकिन सिपाही लड़ता रहा। हर सिपाही के लिए जंग सिर्फ जीत या हार नहीं थी, ये उसका वजूद था, उसकी मिट्टी की इज्जत थी। एक सिपाही ने अपनी तलवार से दो दुश्मन गिराए। तीसरे को मारते वक्त उसका अपना बाजू कट गया, लेकिन वो रुका नहीं। एक हाथ से तलवार चलाता रहा। उसके जाज़बे की आग जंग के मैदान को रोशन कर रही थी। लाशों के दरमियान घोड़े चल रहे थे, उनके नाल खून में भीग गए थे। हर तरफ तलवारों की खानक, चीख और धूल थी। आखिरी वार जंग के आखिरी पहर में दोनों फौजें आधी कट चुकी थीं। सिर्फ चंद सिपाही बचे जो अभी भी तलवार घुमा रहे थे। एक सिपाही ने अपनी सांस के साथ तलवार चलाई और सामने वाले को गिरा दिया, लेकिन खुद भी एक वार खाकर मिट्टी पर गिर गया। आखिरी सिपाही, जिसका चेहरा खून में नहा गया था, घोड़े पर सवार था। उसने अपनी तलवार को आसमान की तरफ उठाया और नारा लगाया, धरती माँ के लिए,
और फिर वो सीधा दुश्मन की तरफ दौड़ गया। तलवारों की तकरार की गूंज के बाद सिर्फ एक खामोशी छा गई। खामोशी के बाद सुबह का सूरज उठा तो जंग का मैदान खून के दरिया में बदल चुका था। तलवारें मिट्टी में धंस गई थीं, ढालें टूट कर बिखर गई थीं, घोड़े बिना सवार के भटक रहे थीं। जंग का शोर अब सिर्फ खामोशी में बदल गया था, लेकिन मिट्टी ने सब देख लिया था। तलवार की गूंज उस धरती के सीने में हमेशा के लिए लिख गई थी।